गाइस, दिस इज संदीप एंड मेरा इंग्लिश ट्रेनर और आज आपको सिखाने जा रहा हूँ बड़ी ही इंटरेस्टिंग चीज़। देखिए, बहुत बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि जो सी है उसकी आवाज़ से कब निकलेगी और या कैसे कब निकलेगी। तो इसके लिए मैंने कुछ एग्जाम्पल्स लिखी हैं। अगर आप पंजाबी हो तो आप मान सकते हो कि कक्के की आवाज़ कदों निकलूगी तो सस्से की आवाज़ कदों निकलूगी। तो चलिए जी, बढ़ते हैं हमारी वीडियो में आगे। तो देखिए, जो कै की आवाज़ तो हमें पता लग ही जाएगी, लेकिन आवाज़ हमें से में आती है। हमें पता नहीं लगता कि से कब बोला जाएगा। जो सी है, सी वर्ड है, ये देखिए जो मैंने एग्जाम्पल्स ले रखी हैं, ये सारे के सारे वर्ड सी से ही शुरू होते हैं। अब मैं थोड़ा एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए, जैसे कार, यहाँ पे तो आवाज आई कै की। सिटी, यहाँ पे आवाज आई से। तो अब हम जी सीखते हैं। देखिए, इनके लिए एक ट्रिक है। जब हमें से की आवाज़ पहचाननी होती है, जैसे आपने कोई, चलो माना कि ये तो वर्ड आपने देखे होंगे, लेकिन अगर आपने कोई ऐसा वर्ड देख लिया जो इससे पहले कि आपने कभी पढ़ा नहीं है, तो उसे भी आप सही प्रोनाउंसिएट कर सकते हैं, उसे भी आप सही बोल सकते हैं। उसके लिए एक ट्रिक है, IEY। जब भी वो वर्ड में सी के बाद इनमें से कोई लेटर आए, IEY, तो उसे हम से प्रोनाउंसिएट करेंगे, तो उसकी प्रोनाउंसिएशन से होगी। देखिए, सिटी, सिलेंडर, साइकिल, सेलिब्रेट, यहाँ पे आ गया I, यहाँ पे आ गया E, तो यहाँ पे है Y। तो नेक्स्ट ये है कार, CAR, कार, तो इसकी प्रोनाउंसिएशन होगी कैसे। कार, कैलेंडर, कप, काउच। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये कंसेप्ट अच्छे से समझ आ गया होगा। तो मिलते हैं जी अगली वीडियो में। तो ये वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, लव यू ऑल, कीप इन टच। संदीप्स अकेडमी पटना, सी यू इन नेक्स्ट वीडियो।